तो दोस्तों आज की इस वीडियो हम बताएंगे कि फेसबुक स्टोरी साउंड प्रॉब्लम या फिर फेसबुक स्टोरी में साउंड नहीं आ रहा है। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी अभी के टाइम में दोस्तों अगर आप अपने फेसबुक में दोस्तों अगर आप किसी का भी दोस्तों अगर स्टोरी ओपन करने जाते हैं तो स्टोरी का जो दोस्तों साउंड है वो दोस्तों नहीं आ रहा, या फिर अगर आपने भी कोई स्टोरी अपने फेसबुक में लगाया है और उस स्टोरी को अगर आप यहाँ पर प्ले करने जाते तो दोस्तों आपका जो साउंड है वो दोस्तों सुनाई नहीं दे रहा है, या फिर साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम आ रहा है और आपको यहाँ पर साउंड आपका स्टोरी चल रहा है लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पर साउंड सुनाई नहीं दे रहा है। तो दोस्तों ऐसे में आप इस प्रॉब्लम को किस तरह से फेस कर सकते हैं वही आज की इस वीडियो आपको 101% वर्किंग टिप बताएंगे 2025 का। उसके लिए आपको क्या करना है, इस वीडियो को दोस्तों आपको थोड़ा समय निकल कर आपको पूरा कंप्लीट वॉच करना है। और साथ ही साथ दोस्तों अगर अभी तक आपने इस वीडियो को दोस्तों एक लाइक नहीं किया तो दोस्तों एक लाइक कर दीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों अगर अभी तक आपने चैनल को एक सब्सक्राइब नहीं किया तो दोस्तों एक सब्सक्राइब कर दीजिएगा। तो चलिए दोस्तों टाइम को बिना वेस्ट किए आज की इस वीडियो को शुरू करते ही। तो देखिए दोस्तों यहाँ पर जो फेसबुक में जो दोस्तों स्टोरी साउंड नॉट वर्किंग या फिर दोस्तों जो स्टोरी साउंड प्रॉब्लम है ये दोस्तों अभी के टाइम में बहुत ही ज़्यादा आ रहा है। 2-3 दिन से ये प्रॉब्लम बहुत ही ज़्यादा सभी फेसबुक यूज़र को ये प्रॉब्लम देखने को मिला है। तो दोस्तों आपको ये प्रॉब्लम कब से आ रहा है एक कमेंट जरूर कर दीजिएगा। और साथ ही साथ दोस्तों ये जो प्रॉब्लम है दोस्तों क्यों आता है, इसका रीज़न क्या है, इस प्रॉब्लम को आप किस तरह से फेस कर सकते हैं, इस प्रॉब्लम को किस तरह से फेस कर सकते हो तो दोस्तों हम बताएंगे। लेकिन दोस्तों ये प्रॉब्लम आखिर क्यों आ रहा है, तो देखिए दोस्तों हो सकता है कि अभी के टाइम में दोस्तों फेसबुक में दोस्तों कोई ग्लिच चल रहा है या फिर कोई एरर या फिर बग चल रहा है जिसके वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है। या फिर दोस्तों कभी कभी क्या होता है फेसबुक का दोस्तों कभी कभी सर्वर डाउन हो जाता है, उससे भी ये प्रॉब्लम आ जाता है। लेकिन दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको कुछ ट्रिक बताएंगे, उसको अगर आप करेंगे डेफिनेटली आपका ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो उसके लिए आपको क्या करना है, उसके लिए दोस्तों आपको सबसे फास्ट और पहला जो ट्रिक होने वाला है उसके लिए आपको क्या करना है, आप अपना यहाँ पर प्ले स्टोर को ओपन करना और प्ले स्टोर में जाने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, सर्च करना है फेसबुक। अगर आपको अपडेट हो रहा है आपको क्या करना है, फर्स्ट ऑफ ऑल अपने फेसबुक को एक बार अपडेट कर देना है। उसको अगर आप करेंगे उससे भी आपका ये प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। ये था हमारा फर्स्ट और पहला ट्रिक। दूसरा ट्रिक आपको क्या करना है, आपको यहाँ पर फेसबुक को आपको लॉन्ग प्रेस करके रखना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर ऐप इन्फो या फिर आई बटन मिलेगा, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर देखिएगा एक यहाँ पर आपको सेटिंग आएगा, लेगा स्टोरेज, आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पर क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, एक बार यहाँ पर आपको क्लियर डाटा पर क्लिक करने के बाद आपको फर्स्ट ऑफ ऑल क्लियर कैच और उसके बाद दोस्तों आपको एक बार यहाँ पर क्लियर ऑल डाटा कर देना, आपको इसको करना है। और इसको करने के बाद दोस्तों आपको क्या होगा, आपका जो फेसबुक है वो दोस्तों यहाँ पर जो बाग या फिर एरर है वो दोस्तों हट जाएगा। और उसके बाद दोस्तों अगर आप अपने फेसबुक को अगर ओपन करने जाएंगे और उसके बाद दोस्तों अगर आप किसी का भी स्टोरी अगर आप देखेंगे तो दोस्तों आपका जो स्टोरी साउंड नॉट वर्किंग प्रॉब्लम है वो दोस्तों कभी भी नहीं आएगा। और आप भी अगर कोई भी स्टोरी लगाते हैं तो दोस्तों आपको नहीं आएगा। और इसको इस यहाँ पर ट्रिक को यूज़ करने के बाद भी दोस्तों अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रहा है, आपको अगर स्टोरी साउंड नॉट वर्किंग, अगर आपको साउंड सुनाई नहीं दे रहा है तो हो सकता है आपका जो स्पीकर है स्पीकर में कोई प्रॉब्लम है। आपको देख लेना यूट्यूब में जाके कि आपका, या फिर अगर आपके मोबाइल में गाना या फिर डाउनलोड है म्यूजिक तो आपको प्ले करके देखना कि आपको ये साउंड सही तरह से आपका वर्क कर रहा है या फिर नहीं कर रहा है। हो सकता है आपका यहाँ पर मोबाइल का भी दोस्तों कभी कभी क्या होता है आपका स्पीकर खराब हो जाता है, उसके वजह से आपको सुनाई नहीं देता है। तो अगर मोबाइल में अगर साउंड नहीं कर रहा है तो हो सकता है आपके मोबाइल में साउंड में कोई प्रॉब्लम आया है स्पीकर में। तो दोस्तों यही था आज की इस वीडियो। तो दोस्तों उम्मीद करता है वीडियो आपको पसंद आई। थैंक यू सो मच।